अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है उमर और आप देख रहे हैं जलंधर बिल्डिंग मटीरियल स्टोर यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बहुत ही अहम टॉपिक पर बात करने वाले हैं और टॉपिक ये है कि क्या आपको लेंटर डालते हुए उसमें चीनी के बतौर केमिकल इस्तेमाल करना चाहिए। बहुत से दोस्तों ने मुझसे ये क्वेश्चन किया था और मेरे एक दोस्त ने कल लेंटर डाला था और उसने इंटरनेट पर एक वीडियो देखी थी जिसकी वजह से उसने मुझसे ये क्वेश्चन किया। तो अक्सर लोगों को इस बात का पता नहीं है कि लेंटर में कुछ लोग लेंटर डालते हुए उसमें केमिकल की बजाय चीनी का इस्तेमाल कर लेते हैं। तो चले मैं आज आपको इस वीडियो में बताता हूं कि क्या आपको चीनी का इस्तेमाल करना चाहिए लेंटर डालते हुए, और जो लोग इसका इस्तेमाल करते हैं लेंटर में वो क्यों करते हैं। ये तमाम बातें आज की इस वीडियो में आपको बताता हूं। उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल के नोटिफिकेशन को दबा दें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो की तमाम नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलो दोस्तों बिना टाइम जाए किए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जी तो दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि क्या आपको लेंटर में चीनी जो है वो एज ए केमिकल इस्तेमाल करनी चाहिए। पहले तो मैं आपको केमिकल्स के बारे में बता दूं कि लोग केमिकल इस्तेमाल करते क्यों हैं। लोग जब भी अपना लेंटर डालते हैं तो कुछ लोग उसमें केमिकल्स का इस्तेमाल करते हैं। केमिकल्स का इस्तेमाल इसलिए किया जाता है, मैं आपको सादा तरीन अल्फाज में समझाने की कोशिश करूँगा। आपको सादा तरीन अल्फाज में बताता हूँ कि कुछ लोग जब लेंटर डालते हैं तो लेंटर की जो स्लैब होती है या ये जल्दी खुश्क हो जाए या फिर ये थोड़ा देर से खुश्क हो, इसके लिए जो है वो लेंटर में आटे डालते हुए आप जो कंक्रीट होती है उसमें कुछ केमिकल्स इस्तेमाल कर सकते हैं। और लेंटर की मजबूती के लिए भी कुछ लोग समझते हैं कि इसमें अगर केमिकल का इस्तेमाल किया जाए तो इसकी मजबूती ज़्यादा हो जाती है। तो जब वो केमिकल्स कुछ लोगों को मार्केट्स में नहीं मिलते या फिर वो समझते हैं कि इसमें दो नंबरी हो रही है तो फिर उसके मुतबादल जो है वो उन्होंने तरीका ये निकाला कि इसमें चीनी का इस्तेमाल किया जाए। दोस्तों किसी हद तक आप ये चीज़ कर सकते हैं, इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ये जो चीनी का इस्तेमाल है ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है। आम बंदा इसको इस्तेमाल नहीं कर सकता। अगर आप इस्तेमाल करना भी चाहें तो आप जो है वो उल्टा इसका आपको फ़ायदा होने के बजाय आपको बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। क्योंकि जब भी आप अगर चीनी को इस्तेमाल करेंगे तो उसकी जो रेशो होती है कंक्रीट के हिसाब से वो बहुत ही मुश्किल से आपको समझ आएगी। जब आपको रेशो की समझ ही नहीं आएगी तो आप अपना जो मटेरियल है उसको कैसे इस्तेमाल करेंगे। तो इसलिए बिना सोचे समझे ऐसी चीज़ों पर ध्यान ना दें। अगर आपके पास केमिकल अवेलेबल है तो केमिकल डाल लें, अगर केमिकल अवेलेबल नहीं है ट्रस्टेड केमिकल तो फिर आप बिना ऐसे ही लेंटर डालें। आपने भी देखा होगा हमारे इधर भी ऐसे लेंटर डले हैं, बिना केमिकल्स के भी डले हैं, वो आज तक खड़े हैं। सिर्फ इस बात का ध्यान रखें जो आप लेंटर में मटेरियल्स इस्तेमाल कर रहे हैं रेत सीमेंट बजरी वो अच्छी क्वालिटी के आप रखें। और जब लेंटर डल रहा होता है तो उन वक्त जिन चीज़ों का ख्याल रखना होता है इसके बारे में हमारी वीडियोस भी हैं, वो आप देख सकते हैं। वो मैं इधर डिस्कस नहीं करूंगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। उन चीज़ों का आप ख्याल रखें तो आपका लेंटर इंशाल्लाह बहुत अच्छा डल जाएगा, उसमें कोई मसला नहीं होगा। तो इसलिए मेरा आपको मशवरा ये है कि आप चीनी की तरफ बिल्कुल ना जाएं क्योंकि इससे आपको फ़ायदा होने के बजाय नुकसान होने के चांसेस ज़्यादा हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि जिस बात को मैंने आपको समझाने की कोशिश की है आपको समझ आ गई होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर कर दें। वीडियो के मतलब कोई और क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।